iPhone 13 Pro जिसकी डिस्प्ले हो गई है वाइट अपडेट की वजह से। ये अब कॉमन प्रॉब्लम आ रही है दोबारा से। पहले हमारे पास बहुत फ़ोन आया करते थे, अब दोबारा से बहुत सारे फ़ोन आने लगे हैं। सेम प्रॉब्लम, वाइट हो जाती है डिस्प्ले, ग्रीन हो जाती है, येलो हो जाती है। आपके साथ भी अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आई है या हार्डवेयर कोई इशू है, हमारी शॉप पर विज़िट कर सकते हैं। जस्ट न्यू 1 शाहीन बाग ओखला। आपके सामने ही रिपेयर करके देंगे फ़ोन हैंड टू हैंड।